ग्राम अरमो, नदीधार, पंचायत अरमो, प्रखंड बेरमो, जिला बोकारो, झारखंड की सुधा देवी और इसके जैसे 30 परिवारों को नदी का पानी पीना पड़ता है। यहाँ पानी का बहुत दिक्कत है। हालांकि सरकार की ओर से हर परिवार को पानी देने का प्रावधान है। जैसे यहाँ पानी नहीं है तो सभी को साधन होना चाहिए, नल बैठाना चाहिए, मतलब नदी से पानी को टंकी बना कर उठाना पड़ेगा। बोरिंग करने से पानी नहीं निकलता है, कुआँ खुदाने से पानी नहीं आ रहा है, सब कोई नदी से पानी लाती है, तो यहाँ पे पानी का साधन होना चाहिए ना। हाँ दीदी, आपको क्या दिक्कत है? दिक्कत है हमने के नल नहीं हमने के मिल रहा है, यहाँ करा पानी के दिक्कत है। हमने नदी के पानी पी रहा है। कब से? हमने 3 खुट्टी बीत गए, पर आजी सास से यहाँ बसल थी तैना से मैंने नदी के पानी पी रहा थी, हेटाल पानी गढ़ा नला के पानी चुआ मार के आन के पियो है। पानी के बहुत दिक्कत है। तो सरकार को कंप्लेन नहीं किए? कुछ नहीं, तो सरकार वोट जखन दे दम को तो हाँ सब कुछ देबो और कुछ नहीं देते। तो आप सभी मेरा वीडियो देखने वालों से मैं विनती करती हूँ, स्क्रीनिंग पर दिए गए नंबर पर कॉल कर इस समस्या से अवगत कराएं। मैं गोरेती कुजूर, बोकारो जिला, झारखंड से इंडिया अनहर्ड के लिए।